फ्रेंड जय गोपाल जय गोमाता। तो थंबनेल समस्ते देखिपे कि डेयरी फार्म रे कौन सब प्रोब्लेम अच्छी से जिनस आज कहि कि जमती कि डेयरी फार्म काला सच तो माने कौन कौन प्रोब्लेम अच्छी जोटा कि आपण ओडिशा रे जदि फार्मिंग करूचंती सेतिरे काहेकि फेल्युअर होचंती तार मेन प्रोब्लेम कोठी तो से जिनस मु आज ये वीडियो रे शेयर करी तो आपन को मु किछटा टिप्स भी देबी सेटा को जदि आपण सेठी एग्जीक्यूशन करिवे ताहाले आपण मे भी फार्म को डेभलप करें आगू को नहीं पारे किंतु ओडिशा एनवायरनमेंट रे कौन एमती कमी अच्छी जो बहुत सारा फार्मर लॉस होती आउ धीरे धीरे लॉस एते ही जाउची जो कि फार्म को बंद करिया को पड़ुची आपण माने मते कमेंट करंतु कि आपण भी कौन एमती प्रॉब्लम फेस करछंती। तो चलंतु वीडियो टी को पूरा देखंतु मु पूरा एक्सप्लेन करी कि कौन कौन प्रॉब्लम होची जोटे कि डेयरी सेक्टर को पूरा पछुआ नहीं जाउची टाणी नउची जोटा कि आमे कौन कले डेयरी फार्म आगू को बढ़िबो भितर अच्छी जमती कि आपण माने फार्मिंग करथिबे को भी बिजनेस स्टार्ट करंतु सबुथरे लॉस अच्छी किंतु ओडिशा मार्केट रे फार्मिंग रे बहुत सारा लॉस होची काहे कि ना किछिटा नॉलेज जोटा कि हम पाखे नाही ता फल रे लॉस होची। तो केमिति मु गोटे गोटे शेयर करछि। फर्स्ट ए गायटी को शेयर करछि देखंतु ए गाईर ऑलरेडी ये गर्भ थिला टाइम रे मु आनथिली से टाइम रे यार गोटे अंडरा बाछुरी पड़ता देखो ये मिल्किंग भी करुच्ची किंतु तार जो रिजल्ट मिलला अंडरा बाछुरी। सेकेंड जीवा ए गाईटी को देखो माने ये जो भी पूरा मु ये 2024 मसीह कौन कौन रिजल्ट मत मिली जहाँ फल फार्मटा लॉस आड़ को जाऊँगी सेटा मु एक्सप्लेन कर। ए गाई को देखो ऑल इंडिया तो ये आमर भी फर्स्ट थर माई बाछुरी पकईला कहीं गिर इंजेक्शन दिया किंतु एबे पकई अंडरा कहीं ताको जर्सी क्वालिटी दिखाई आउ कंपनी भी एबीएस देइथिली मु कंपनी को क्लेम करूनी किंतु मु एबीएस देइथिली सेटा मु कहूँ आउ सेटा जीवा नेक्स्ट ता पाखटा तो से भी देइची अंडरा बाछुरी ताको बाछुरी भी वीडियो देखे दउची आउ रहिला एपट को आसंतु ये हाई मिल्किंग गाई 20 लीटर आर मिल्किंग कैपेसिटी 18-20 ये भी देइची अंडरा बाछुरी आउ चलतु या पाखक जावा तो यार मिल्किंग कैपेसिटी केते 15 लीटर भाया ये भी देला अंडरा बाछुरी। तो ये गाईटी को मुझे ऑलरेडी आनी थी आपको बोधे मुझे 10 थर एआई कर सारे किंतु एपर्यंत तार कन्फर्म है से सेम कंडीशन तार भी हो गला 2-3 थर एआई है कन्फर्म है पर कन्फर्म होची। चलो ये तो बाछुरी सब जोटा कि मु फर्स्ट जिते इनिशियली स्टार्ट करी माने गाई थे पुरेबा स्टार्ट करी से टाइम रे मु माई बाछुरी सिलेक्ट करी बाछुरी क्वालिटी भल देखिकी तो ये गोटे आसला भल क्वालिटी ये कम से कम बड़ हो गला आउ से यटा को देखुं या सिलेक्ट जो आनी यार भी गोटे माई बाछुरी थिला से मझीटा माई बाछुरी आउ एटा जो देखुं ये जो हॉलिस्टनटा एटा तार थिला फर्स्ट जो आनी आउ ये दीटा भी फर्स्ट जो मु सिलेक्ट करी गाई यार ये पातलिका माजरिका से दी जन भी माई बाछुरी अच्छी से आउ ये हूँ गिर क्रॉस दिया माने गिर इंजेक्शन दिया है जर्सी को तो गिर क्रॉस बाहर तो चलतु ये सब उपर मु फास्ट आपन देखीदे कि सेपटे भी गाई अच्छा से माने भी सब अंडरा पकई मुन्ना हो आउ श्री हो आउ लोपा से माने भी अंडरा पकई से जीवा फार्म कहीं लॉस को जाऊँगी जमती कि 2024 आप रिजल्ट देखुं जेतिक मोर पाखे गाई अच्छा जो 10टा गाई अच्छा समस्ते पकई अंडरा बाछुरी जहाँ को मुझे कौन देती एआई कौन करी सबुठ टॉप कंपनी एबीएस जोटा कि ओडिशा मार्केट रे एबे वर्तमान भाई पारे ओडिशा मार्केट रे एबीएस रो जो ब्रीड तार एआई सबुआड़े अवेलेबल हो गला कहीं जो भी भेटनारी अच्छा से मैंने एबीएस रो सीमेंट रखुच्च तो एबीएस रो सीमेंट जो रखुच्च प्राइस भी भल दौरान माने अधिका रेट रे नौचंती कहीं से कहते कि एबीएस 99% तार माई बाछुरी माने माई बाछुरी दब रिजल्ट किंतु से ये चाषी माने भी
देई चलुचंती कौन एबीएस रो क्वालिटी वाला माने भल क्वालिटी भाई आमको दरकार एआई करिया दरकार ताकि गोटे भल रिजल्ट आसियो किंतु रिजल्ट कौन आछि सब अंडरा आपण माने भी कमेंट करंतु कि एबीएस रो जदी आपण दउचंती कि को भी एबे भल कंपनी रो दउचंती ताहले आपण को कोन रिजल्ट मिलुची जेमति कि मु इठी एबीएस रो गोटे सीमेंट पे 300 टंका खर्च करची से भी 2 थर 3 थर रिपीट हला परे जाई कि होउची ता फल रे मते लॉस तो होउची किंतु जेतबे रिजल्ट आछि सेतबे जदी माई बाछुरी आसी थांदा 50% जदी भी आसी थांदा ताहले भाबंतु 50% जदी मते 2024 रे मिल थांदा जदी 5टा 6टा मिल थांदा ताहले मु गोटे 2024 रे किछि बाछुरी तो सेल करि पाथांदी जो मान को बाछुरी दरकार तो से को सेल कर पारथांती एमती जदि जेनेरेशन रे धीरे धीरे खाली अंडरा बाछुरी आसबे तो भावंतु डेयरी सेक्टर ओडिशा रे केमती माने कौन हम से डेयरी सेक्टर पूरा अंधारमय हो तो ये ऊपर गवर्नमेंट टिके एबे माने देखुची किंतु गवर्नमेंट भी जो भी सीमेंट दउची से भी किछि ठीक ठाक नहीं किंतु ए सबु जिनस ऊपर जदि गवर्नमेंट पूरा स्ट्रिक्टली एक्ट करिवो ताहाले डेयरी सेक्टर ऊपर को जीवो तो मेन रिजन होची आपण पाखे एआई जेतले करचंती एआई रिपीट होची ता फल रे मिल्क भी आपण कमुची आपण परफेक्ट टाइम रे मिल्किंग करि परिबेनी तापरे आपण रिजल्ट पाइबे को अंडरा बाछुरी तो एटा होची सबुठु बड़ा पॉइंट जोटा कि डेयरी सेक्टर को पूरा अंधार भितर को टाणी कि नउची तो आपण माने कमेंट करंतु ए जो पॉइंटटा मु शेयर कली एटा आपण संगे भी होची कि नाही नेक्स्ट होची प्रॉब्लम नंबर 2 माने ये भी गोटे बड़ प्रॉब्लम आपण माने समस्ते गोटे भल क्वालिटी रो आपण सीमेंट यूज करूचंदी किंतु भावंतु जदि सीमेंट किंतु देखंतु जदि गोटे बड़ फार्म करूचंदी से माने निजर सीमेंट अवेलेबल रखुचंदी घरे आ सेक्स सीमेंट जो आसी गलाई सेटा से रखुचंदी किंतु वर्तमान गोटे छोट चाषी ओडिसा तांको कुआ जाउची कि तमे बहुत प्रकार काम धेनु योजना ये सब बहुत प्रकार योजना दउचंदी किंतु उपरु केमती से माने उठी पारे ना कारण जिते गोटे भल सीमेंट तांको न मिल पार जो थी कि रिजल्ट हूँ जीरो आउ जो सीमेंट दौरान से सीमेंट डेड सीमेंट रोचे फल सीमेंट रिपीटेशन हो कहीं मु गोटे जिनस एग्जांपल दूसरी जदि खाली मो फार्म रे जदि खाइबा मिनरल एगुरा सब प्रोब्लेम होती ओनली मो फार्म रे रिजल्ट खराब आसो किंतु ओडिशा रे आपण माने कमेंट करंतु केते सारा फार्म अच्छी आउ ओडिशा रे बहुत चाषी अच्छा जो मैंने घरे रखिक फार्मिंग करूचंदी गोटे दुईटा गाई से रिपीटेशन रिजल्ट केते माने रिपीटेशन परसेंटेज केते तो सेमानक रिपीटेशन परसेंटेज केते मते लागुची वर्तमान 100% रिपीट होउची काहेकि ना समस्ते भाबुचंती कि मिनरल कैल्शियम ए सब अभाव होउची किंतु आपण तो गाय के चरौचंती सब करचंती फिर भी रिपीट होउची काहेकि ना से जो सीमेंट आपण यूज करचंती सेटा डेडली सीमेंट यूज करचंती मे बी जेतबे वेटनरी आणुचंती से माने आगे ताको चेक करिया कथा कि परफेक्ट सीमेंट से आणुचंती कि नाही कारण अल्टरनेटिवली आमे क्या कह आमे तो कंपनी को कहि परिबेन ना आमे धरिबा वेटनरी वाला जे देइथिबे तो से माने कहउचंती कि नाइ कंपनी जहाँ देइछि आमे सेटा दउछु तो वर्तमान देखियो गले चाषी ही फसुची समस्ते निजर इनकम जेनेरेट करी दउचंती किंतु गोटे चाषी से केबे भी ता इनकम जेनेरेट करी परिबनी डेयरी सेक्टर रे एमती धीरे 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 हेकि से पूरा डाउन को जीव लास्ट को जो गाय को रखी थी ताको सेवा भाव में नहीं कि कौटी कौन करेंगे गोशाला रे देबे आड़े गवर्नमेंट कौन कहबो कि ओडिशा रे क्षीर माने मिलूनी एते तापर तो प्राइस रेट अलगा तो से सब तो बहुत किसी अच्छी तो नेक्स्ट वीडियो रे से ऊपर भी डिस्कशन करवा आपन संगे शेयर करी जो जो प्रॉब्लम पॉइंट मु डेयरी सेक्टर रे 3 वर्ष है आसी सारे किंतु डेयरी सेक्टर रे रियलिटी कौन प्रॉब्लम कौन सेटा मु खोजुची जो प्रॉब्लम मु आपन पाखरे आनिकी पहुँचाऊँगी तो आपण मैंने डिसाइड करंतु कि ए प्रॉब्लम जोटा मु आपन संगे शेयर कली एटा आपन संगे होउची कि नाइ जति होउची एई मेन रीजन एटा कि नाइ जदि एटा मेन रीजन आमे समस्ते ए सब ऊपर सचेतन हवा आगे तो केमती सीमेंट को आमे यूज करिबा केमती आमे गोटे परफेक्ट सीमेंट पाइबा से ऊपर भी ध्यान दबा आउ केमती गोटे डेयरी सेक्टर को आगु को नबा तार कौन कौन पॉइंट सब से ऊपर भी आमे सब ध्यान नबा बहुत इजी डेयरी फार्मिंग किंतु भावंतु पंजाब हो हरियाणा हो सेमानकर डेयरी सेक्टर रे काहे अधिक प्रॉफिट होउची मिल्किंग भी हाई
ब्रीडिंग भी बहुत भल कर तो आजिका डेट्रे से मिल्किंग रु जहाँ न कमाऊँच ब्रीडिंग रु से अधिका कमाऊँर माई बाछुरी हबार परसेंटेज बहुत अधिका 99% कहले भी चले किंतु आमर ओडिशा रे 100% भी नुह माने मो कथा बुझिपारे 100% रिजल्ट अंडरारे ना माने ना माई बाछुरी मिले तो आपण मैंने लॉस को ही जीवे। तो डेयरी सेक्टर ओडिशा रे आपण डेयरी फार्मिंग करूचंती तो ये हूँ डेयरी सेक्टर काला सच जोटा कि मु आज आपण पाखे शेयर करची आपन को जदि पसंद आसूची तो आपण मैंने कमेंट करंतु आउ जदि रियल लगुच कि हाँ यही सब पॉइंट अच्छी तो कमेंट करंतु आर कौन सब सॉल्यूशन अच्छी मु आगु को आपण संगे शेयर करी मो हिसाब रे मो एक्सपीरियंस हिसाब रे जहाँ करि पारि मु आपन को नॉलेज देबी तो नॉलेज दे पारि किंतु प्रैक्टिकली आपण मानक हाथ रे अच्छी तो आपण माने प्रैक्टिकली सेटा को यूज करिवे तो यूज कले डेयरी सेक्टर को आगु को नेबे। चलतु आज वीडियो बहुत लॉन्ग हो गला तो किछिटा खाली एग्जांपल आपन संगे शेयर करिवार थिला काहेकि ना समस्ते प्रॉब्लम फेस करचंदी तो मोर काम हो जी आपन को प्रॉब्लम रु बाहर करिवा कहीं ना ओडिशा मार्केट समस्ते जानचंदी डेयरी सेक्टर को बहुत सारा एंट्री करचंदी किंतु ता प्रॉब्लम के जान नांदी बिना प्रॉब्लम रे कुदी जाउचंदी आ कुदिला परे प्रॉब्लम आछि तापरे जाइकी डेयरी सेक्टर बंद पुणी जाइकी कोठी दादन खटिया को जीवे। तो चलतु पुणी भेट होगा गोटे नुआ वीडियो से पर्यंत जय गोपाल जय गोमाता। हाँ गला बेले मुझे कहूँ जदि मो कथा किसी खराब लगी आपण मैंने मत क्षमा करदे किंतु मु आपन को एजुकेट करी।